हेलो दोस्तों, ये गाड़ी अपाचे 200 4V। इस गाड़ी का हैंडल खोलना है, कौन साइड ख़राब हो गया। गड्ढों में जाने में ये खटखट आवाज़ मारती है आगे से। तो आज हम इसका कौन साइड चेंज करेंगे और आपको दिखाते हैं कैसे कैसे इसका क्या प्रोसेस होता है। तो वीडियो में बने रहिए। तो अभी हम इसकी हेडलाइट असेंबली को कंप्लीट बाहर निकालेंगे। फिर इसका हैंडल टी होता है। हैंडल टी खोल के फिर इसका वॉल रेसर साइड चेक करेंगे, वॉल रेसर कैसा है और बॉल वगैरह पूरे चेक करके फिर देखते हैं क्या करना है। इसमें इसे प्लेस करना है। तो ये 12 की चाबी से यहाँ से हम क्लच की केबल भी निकाल देंगे बाहर। क्लच केबल जब लगी रहेगी तो वहाँ पे हमारा हैंडल ऊपर को पूरा आ नहीं पाएगा। तो ये हमारी हैंडल टी और ये प्लेट जो होती है हैंडल की, इसमें पूरा सेट हो रखी है। ये पूरी तरीके से ये इसमें सेट हो गई है। इसको हम पूरा ठोक करके निकालना पड़ता है, लेकिन उसको हम प्यार से निकालेंगे, फिर आपको दिखाते हैं आगे। तो इसका ये फेस पूरा जिसमें जाम हो रखा था, हमने थोड़ा सा इस पर हल्की सी सपोर्ट लगा के इसको बाहर निकाल लिया है। इसको प्यार से बाहर निकाला जाता है, नहीं तो ये नक्का एल्युमिनियम की प्लेट होती है, पूरा टूट जाता है। ये हैंडल टी बाहर निकालते हैं। ये इसकी लॉक होती है, नट को लॉक करने वाली, चक नट बनाने वाली। और ये इसका मेन चक नट होता है। इसको पूरा खोल लेंगे और एक हाथ से हैंडल को पकड़ के रखेंगे नीचे से। हैंडल टी को पीछे से पूरा पकड़ के रखेंगे, फिर ऊपर से खोलते रहेंगे हम इसको ऐसे ही। ये हमारी हैंडल टी निकल के बाहर आ रही है। ये देखिए इसकी हालत पूरी तरह से, ये नीचे वाली इसकी जो कोन है पूरी कट चुकी है। ये वो अंदर वाला चेक करते हैं उसका कैसा है कोन। फिर उसके बाद साफ़ करेंगे। हमने साफ़ कर लिया है। इसमें ये पूरे लाइन में ये पूरा गड्ढा हो रखा है यहाँ पे। ये पूरी फेस, ये वाला फेस पूरा इसका ये ख़राब हो जाता है। हैंडल ढीले पे लोग चलाते रहते हैं और इसको ये यहाँ पे अपनी जगह बना देता है। यहाँ बॉल के निशान बन गए हैं, 1 2 3 ऐसे ही करके सब जगह बन रखे हैं इसमें। तो हम इसको पूरे को इसको खोल के इसको भी निकालेंगे और ये ऊपर वाली कटोरी भी निकाल के। ऊपर का कम कटता है, नीचे का ज़्यादा कटता है, लेकिन हमें साइड ही चेंज करना पड़ता है इसके लिए। ये दोनों साइड निकाल लेंगे बाहर को और उसके बाद नया इंस्टॉल करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। पूरा हार्ड होता है ये, निकालते टाइम ही चटक भी जाता है ये। तो हमने इस कटोरी को भी बाहर निकाल लिया है। अब इसमें हम हैंडल टी में भी पूरा क्लीन करने के बाद इसमें फिर इसमें कटोरी लगा कर इसमें फिट करते हैं, दिखाते हैं आपको। तो ये हमारे पास अपाचे 200 का ये रेसर सेट है। ये हमारा एएस कंपनी का है। अच्छी क्वालिटी होती है, जेन्युइन नहीं है लेकिन बहुत अच्छी क्वालिटी में होता है ये।
ये डालेंगे इसमें। इसकी 4 कटोरियाँ होती हैं ये बॉल में, नया बॉल। चलिए हम लगाते हैं। इसको स्मूथली तरीके से प्यार से हम बैठा देते हैं, प्यार से बैठा जाता है ये। तो इसमें ये पुरानी कटोरी होती है, हम उसकी मदद से ही नए वाले को बैठा देते हैं। उससे क्या होता है कि हमारा जो रेसर सेट होता है उसकी कटोरियाँ आराम से मतलब बैठ जाती हैं, पूरी तरह से अंदर बैठ चुकी है। ये वाली कटोरी यहाँ इंस्टॉल कर देंगे। ये नए वॉल सेट हैं, पूरे लगाते हैं और कंप्लीट गाड़ी करके आपको दिखाते हैं। तो फाइनली गाड़ी फिट हो चुकी है। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें और